सब्सक्राइब करें, इस लाल बटन को दबा के इस घंटे को दबाएं सबसे पहले लेटेस्ट न्यूज़ पाने के लिए। दोस्तों, मैं पंकज दवानी। आज आपको ईद की ढेर सारी मुबारक और सबको शुभकामनाएं। और भाइयों, मैं आज आपसे ये पूछना चाहता हूँ, ये इंजन के बारे में आप कोई जानने इच्छुक हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, तो हम आपको इंजन के बारे में भी बता सकते हैं। ठीक है जी, ये आप ये देखें, कोई भी वीडियो होती है आप उसमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और हमारा व्हाट्सअप नंबर भी, व्हाट्सअप ग्रुप भी इसमें ऐड हैगा, उसमें भी आपको जैसे कोई वो होती है क्वेरी, तो उसमें आप पूछ सकते हैं। जैसे कि ज़्यादातर हम कमेंट वो थोड़ा लेट देखते हैं, और व्हाट्सएप पे आप एकदम कॉल वो करेंगे, मैसेज करेंगे, तो हम ज़्यादा से ज़्यादा जितना जल्दी होगा उतना जल्दी आंसर दे सकते हैं। तो इस वजह से आप जितने लोग हैं ये देख सकते हैं। और ईद की मुबारकबाद।